पर मौजूद है सुरमावाला। सुरमावाला, क्या बात है सुरमावाला की। और शाहिद सुरमावाला इस वक्त खुद रैंप पर मौजूद अपने खूबसूरत नगीले माल के साथ। बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही बुलंद वजूद के ये जानवर आप सिर्फ और सिर्फ देख रहे हैं डेल्फा कैटल शो सीजन 4 में। खान के हाथ से अपने जवाब निकालते हुए और दूसरी तरफ है सुरमावाला। क्या बात है सुरमावाला की। मेरी तमाम ऑडियंस से रिक्वेस्ट है, रेलिंग से पीछे रहे और गैर जरूरी लोग प्लीज रैंप से हट जाए।